तो इमरान खान और उनकी एक एक चाल आपने देख ली। आज पूरी दुनिया में पाकिस्तान और इमरान खान के भविष्य की अब चर्चा हो रही है। पाकिस्तानी संसद में हुए सियासी ड्रामे की अलग अलग व्याख्या हो रही है विश्व भर में। सवाल यह है कि आज की तस्वीर में सबसे बड़े खिलाड़ी नजर आ रहे हैं इमरान खान। क्या आने वाले दिनों में गच्चा खा सकते हैं इमरान? क्या इमरान के चेहरे पर बड़ा खेल खेला गया है? 3 मिनट 30 सेकंड का एक वीडियो इशारा कर रहा है कि पाकिस्तान में जो हुआ सब कुछ स्क्रिप्टेड है। ऐसा क्यों? आपको पूरी इनसाइड स्टोरी बताते हैं, क्योंकि एक तरफ मैं खिलाड़ी वाले इमरान खान है तो उन्होंने साबित कर दिया है विपक्ष के इन दिग्गजों को अनाड़ी। मैंने अभी से प्रेसिडेंट साहब को वो भेज दिया है, एडवाइस भेज दी है कि असेंबलियां डिसॉल्व करें। कठपुतली इमरान, स्क्रिप्टेड प्लान। मैंने अभी से प्रेसिडेंट साहब को वो भेज दिया है, एडवाइस भेज दी है कि असेंबलियां डिसॉल्व करें। इमरान खान का गॉडफादर कौन? इमरान खान के गेम चेंजर दांव से जुड़ा चौंकाने वाला सत्य उन्हीं के वीडियो में मौजूद है, जिसमें वो 23 करोड़ पाकिस्तानियों के सामने विक्टिम कार्ड खेलते हुए दिखाई दिए। पर्दे के पीछे किसकी आवाज सुनाई दी? वो भेज दिया है। क्या दबाव में नो ट्रस्ट मोशन से भागे इमरान? ये इस तरह, और ये रिकॉर्डेड है। ये मैं आपको ये बता दूं कि ये नहीं कि ये मैं देख रहा हूं कई मीडिया के लोग इसको कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। नो ट्रस्ट मोशन में घिरे इमरान ने ऐसा तुरुफ का इक्का चला कि संसद में बहुमत नहीं होने के बावजूद वो बाजी जीत गए और विपक्ष बहुमत साबित करके इमरान को बेदखल करता उससे पहले ही चित हो गया। आज का जो फैसला है स्पीकर का वो हतमी है, उसको किसी अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता। अगर आप में दम है तो आप इलेक्शन से क्यों भाग रहे हैं? कभी सियासी जमातें भी इलेक्शन से भागी हैं। हमारी हुकूमत गई है, अब हमें तो असल में हमें अफसोस करना चाहिए कि हमारी हुकूमत गई है। पूरी पीटीआई सेलिब्रेट कर रही है, ये सारे रोना, इनके मुंह देखें जरा बेचारों के, ऐसे लटके हुए हैं, आंखों से आंसू आ रहे हैं, हवाइयां उड़ी हुई हैं। भाई आप सियासी जमातें हैं, आप इलेक्शन से क्यों भाग रहे हैं? आखिर ये कैसे हुआ? इमरान खान को बचाने की स्क्रिप्ट कहां और किसने लिखी? इसे समझने के लिए हम पाकिस्तान में हुई सियासी उठापटक को रिवाइंड करके देखते हैं। आज इमरान खान ने पाकिस्तान के नाम संबोधन दिया, लेकिन वीडियो में एक और आवाज मौजूद है। वही आवाज पीछे से सुनाई दी। वो भेज दिया है। तो क्या इमरान ने जो बोला एक एक शब्द लिखा हुआ था, स्क्रिप्टेड था? अगर इमरान ने विपक्ष को चित किया तो चेहरा उनका था, लेकिन दिमाग और प्लान किसी और का। वो भेज दिया है। दरअसल इमरान पाकिस्तान के वजीर आजम हैं। क्रिकेट के मैदान से लेकर सियासत की पिच तक वो विरोधियों को क्लीन बोल्ड करते आए हैं। लेकिन ताजा वीडियो और बीते कुछ दिनों में हुआ घटनाक्रम इमरान खान के रोल पर सवाल उठा रहा है। आज तक ब्यूरो।